अरे कहाँ रहेगो जी, अभी तक ट्रैक्टर बुला के ना लेके आओ। बारिश पता ना है कब ऊपर सकती है। बादल तो खूब गजरो, चाय साबते बारिश तो खूब तंगड़ी बरसेगी। अरे आओ आओ, कैसे आना है खेत पे? खुद ही तो कह रहे कि खेत पे आ जाइयो। हमने खेत पे आ गई हो तो खुद ही कह रहे खेत पे काहे तू आई है? अरे अभी तक गदड़िया ट्रैक्टर वाले बुला के ना लेके आओ। कौमी सास को बैठ के पंचायत ठोकर होगो। बारिश पड़वे लग गई, तरबूज सड़ गए, खराब है गए, ध्यान रखियो, मैं तुम दोनों ने छोड़ूंगा ना। अरे ऐसे मोहम्मद ऐटे में होते समझ में आ गई, गुस्सा आएगी तो नहीं डांट डाल के मारूंगा, तरबूज दे दे के मारूंगा तो मैं हवाला। अरे जा गदड़िया की पतो ना कहां रह गो? एमो अकेलो बेच दो जा रक्षत के जोन जी पतो ना का कर दे में संग में मारे में लग जाए, कूट में लग जाए, तरबूजी मारे में चादर में बैठे में चादर फट जाएगी। अरे का बुड़ करवे लग रही है? मैं तो कछु कहवे ना लग रही, शायद तुम्हारे कान ज्यादा बजने लग गए। अरे कहाँ रह गो जी मैं साथ को, एक तो बादल गजरो बुरी तरह और जाकी पतो ना कहाँ रह गो है। ट्रैक्टर ही बुलावे गए हुए के कौन निकल गो अब।